स्वागत है मेरे चैनल स्वीटी यादें ब्लॉग्स में। शेरू है ये मेरा, इसको कपड़े पहनाने की होड़ चल रही है। ये देखिए, इसके लिए कपड़ा रेडी हमने रखा है, काट फाट के कहीं से टुकड़ा वगैरह जुगाड़ करके इसके लिए कपड़े। यार इसका खाना लेके गई थी, खाना इसका गिर गया, दूध ब्रेड। तो ये क्या कर रहा है, खाना बस खाया जा रहा है, नीचे गिर रहा है। ये देखिए, बस खाना ऐसे खाना है, कपड़ा पहनने में इंटरेस्ट नहीं है। ठंड लग रही है बट गिरा हुआ खाना खाने में लगे हुए हैं ये शेरू महाराज जी।
खाना इसको मिल चुका है, ताज़ा ताज़ा दूध ब्रेड इसके शेरू की एक छोटी सी कटोरी में। ये देखिए शेरू अपना खाने में मग्न है। आप लोग एंजॉय कीजिए शेरू का छोटा सा ब्लॉग। मैं चला सोने, मुझे कोई अब डिस्टर्ब नहीं करेगा। बाय बाय, टाटा, सी यू अगेन। तो कैसा लगा आप लोगों को ये ब्लॉग? लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।